बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू स्कोर 24 में आपका खुश आमदीद है। मैं हूं आपका मेज़बान सलमान अहमद। नाज़रीन, आज सुबह से एक ख़बर सुनने को मिल रही है कि लाहौर में एक मोटरसाइकिल पर 10 अफराद सवार थे। तस्वीर आपके सामने मौजूद हैं जिसमें देखा जा सकता है कि एक शख्स ने अपने साथ 9 मज़ीद बच्चों को बिठा रखा है। 9 मज़ीद बच्चों की जान ख़तरे में डाल रखी है। जिस तरह बच्चे इस शख्स के साथ लटके हुए हैं, राइट लेफ़्ट, कोई भी इंसिडेंट, कोई भी हादसा हो सकता है और किसी भी हादसे की सूरत में यकीनन कौन ज़िम्मेदार होगा? ये शख्स ज़िम्मेदार होगा। और जिन लोगों ने अपने बच्चों को बैठने की इजाज़त दी इस बाइक पर, इस सर्दी के, इस स्मोक के मौसम में, आज यकीनन वो लोग ज़िम्मेदार हैं। तो यकीनन हमें सबक हासिल करना चाहिए। इसके बारे में आपकी क्या राय है? और इसके बाद जब ट्रैफिक वार्डन ने देखा तो इसका चालान जारी कर दिया गया, सिर्फ 300 रुपये का। मेरे ख्याल से इस शख्स को 8-10 दिन के लिए जेल के अंदर डालना चाहिए था। बाकी फ़ैसला आपने खुद करना है कि इस शख्स की सज़ा क्या होनी चाहिए और दूसरों के लिए इससे क्या सबक है। यकीनन हमें दूसरों की जान ख़तरे में नहीं डालनी चाहिए। ऐसा करके आप कोई बड़ा कारनामा सर अंजाम नहीं दे रहे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।